सियापति रामचंद्र की जय। जगतजननी श्री माता जी की जय। सभी दिव्य विभूतियों की जय। सत्य सनातन धर्म की जय। सभी प्रेमी भाई बहनों को जय श्री राम। आज मैं भगवान श्री राम की कृपा से संत तुलसीदास कृत रामायण के बालकांड नामक पाठ से सुना रहा हूँ। इसमें कल तक मैं आपको संत असंत की वंदना के बारे में बता रहा था। आज जो है संतों की, सज्जन लोगों की वंदना की है तुलसीदास जी ने। सभी प्रभु भक्त ध्यान से सुनकर आत्मलाभ प्राप्त करें। धन्यवाद। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नवबासी। श्री राम मई सब जग जानी करो प्रणाम जोर जुग पानी। जीव 4 प्रकार के स्वदेश, उद्भिद, अंडज तथा जरायुज हैं। उनकी 84 लाख योनि है तथा वे पृथ्वी, जल और आकाश में रहते हैं। उन सबसे भरे हुए सारे जगत को सीताराम मैं जानकर दोनों हाथ जोड़कर मैं प्रणाम करता हूँ। जानी कृपा कर किंकर मोहूँ, सब मिल कराऊँ छाणी छल छोहूँ। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करऊँ सब पाई। मुझे अपना सेवक जान दयावान, आप सब लोग निष्कपट हो, मुझ पर दया करो। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इस कारण सबसे विनय करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गा, लघुमति मोर चरित अवगा। सूजन एक अंग उपाऊ, मनमति रंग मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी और रामचरित्र अथाह है। कविता के अनेक अंगों में से मुझे कोई और उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊंच रुचि आची, चाहे अमय जगत रहीन छाजी। क्षमय सज्जन मोरी ठिठाई, सुनहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो बहुत नीची और चाह बहुत ऊंची और सुंदर है। चाहिए तो अमृत, पर जगत में छाछ भी नहीं मिलती। मेरी ठिठाई को सज्जन क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचन मन लगाकर सुनेंगे। जो बालक का तो तरी बाता, सुनहि मुदित मन पितुआरु माता। हसियाई कूर कुटिल कुविचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक तोतली बात करता है तो माता पिता प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु दुष्ट जन जो निर्दय, कुटिल और खोटे विचार वाले हैं तथा जो पराये दोष रूपी भूषण धारण करने वाले हैं, हंसंगे। निज कवित के ही लागन लेका, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर अनिति सुनत हर्षाई, वे बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीला हो अथवा बहुत फीका, अपना काव्य किसे अच्छा नहीं लगता। जो दूसरों की रचना को सुनकर प्रसन्न होते हैं, ऐसे श्रेष्ठ पुरुष संसार में नहीं है। जग बहु नर सर सरिसम भाई, जे निज बाड़ी बढ़ई जल पाई। सज्जन सुकृत सिंधु सब कोई, देखी पूर विधि बाढ़ई जोई। हे भाई, संसार में तालाबों और नदियों के समान ही मनुष्य अधिक हैं, जो अपनी बाढ़ से ही बढ़ते हैं। पुण्य आत्मा सज्जन तो थोड़े हैं, जो समुद्र के समान पूर्ण चंद्र को देखकर बढ़ते हैं। भाग छोट अभिलाष बढ़ाओ, करो एक विश्वास। पै सुख सुनी सुजन सब, खल करियहि उपहास।
मेरा भाग्य छोटा है और अभिलाषा बड़ी है, परंतु एक बात का विश्वास है कि संत जन इसको सुनकर सुख पाएंगे और दुष्ट जन हंसी करेंगे। खल बरियाज हो हित मोरा, काक कहीं काल कंठ कठोरा, हसई बगदा दूर चात कहीं, हसई मलिन खल विमल बात बत कहीं। दुष्टों के हंसने से मेरा तो हित ही होगा, क्योंकि कौवे तो कोयल के कंठ को कठोरी कहते हैं, जैसे हंस को बगुला और पपिया को मेढक हंसता है। इसी प्रकार मलिन आत्मा वाले दुष्ट जन निर्मल वचन को हंसते हैं। कवित रसिक न राम पद नेहु, तिन्ह का सुगंध हाथ रसेहु, भाषा भनिति भोर मति मोरी, हंसवे जोग हंसे नहीं खोरी। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री राम के चरणों में स्नेह है, उनको भी यह कविता हास्य रस युक्त होकर सुख देने वाली होगी। एक तो यह भाषा में है, दूसरी मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने योग्य है, हंसने में कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीति न समझने की, तिन्हीं कथा सुनी लागहि फीकी, हरिहर पद रति मत न कुतर की, तिन्ह कहूँ मधुर कथा रघुवर की। प्रभु के चरणों में न तो जिनकी प्रीति है न बुद्धि अच्छी है, उनको यह कथा सुनकर फीकी लगेगी। जिनकी श्री भगवान विष्णु और महादेव जी के चरणों में प्रीति है और बुद्धि कुतर की नहीं है, उनको श्री राम जी की कथा मीठी लगेगी। राम भगति बोझ तजे जानी, सुनिय सुजन सराय सुबानी। कवि ने हो नहीं बचन प्रवीणो, सकल कला सब विद्याहीनु। श्री राम की भक्ति से सुशोभित जानकर श्रेष्ठ जन सुंदर वाणी से प्रशंसा करते हैं। इसको सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ, न बोलने में चतुर हूँ और संपूर्ण कला व सब विद्याओं से रहित हूँ। आकर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कविद दोष गुण विविध प्रकारा। कविद विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखि कागज कोरे। अक्षरों के अर्थ, अलंकार, छंद, रचना के विधान, भावों और रसों के भेद तथा कविता के दोष गुण अनेक प्रकार के हैं। इस कविता के ज्ञान कोई मुझ में नहीं है, यह मैं शपथ पूर्वक कहता हूँ। अनिति मोरी सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक, सोच विचार सुनहि सुमति। जिनके विमल विवेक, मेरी कविता सब गुण से रहित है। इसमें केवल एक गुण है जो संसार में प्रसिद्ध है, उसे विचार कर उसको वे सज्जन सुनेंगे जिनके हृदय में निर्मल ज्ञान है। यही महारघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जय जपत पुरारी। इसमें रघुनाथ जी का उदार नाम है जो संसार में प्रसिद्ध, अत्यंत पवित्र और वेदों का सार है। मंगल का घर और अमंगल को हरने वाला है, जिसको पार्वती जी सब सहित शिव जी जपते हैं। भानिति विचित्र सुख विकृत जो, राम नाम बिनु सोहन को सो। विधु बदनी सब भांति सवारी, सोहन बचन बिना बर नारी। अच्छे कवि की कविता भी अनोखी हो तो राम नाम बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सब प्रकार से सजी हुई सुंदर स्त्री वस्त्रों के बिना न शोभा नहीं देती। सब गुण रहित सुख विकृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहीं सुनहि बुधताही, मधुकर सरिस संत गुणग्राही। जो सब गुणों से रहित अनाड़ी कवि की रचना को राम नाम के यश से चिन्हित जानकर बुद्ध जन उनकी आदर सहित कहते और सुनते हैं। क्योंकि सत्पुरुष तो भौरे की भांति गुणों के ग्राहक होते हैं।
यद्यपि कवित रस एकहु नाही, राम प्रताप प्रकट यही माही। सोई भरोस मोरे मन आवा, केहि न सुसंग बड़पनु पावा। यद्यपि इसमें कविता का गुण एक भी नहीं है, तथापि श्री राम जी का यश उसमें प्रकट है। मन में यही भरोसा है कि अच्छे संग से किसे बड़ाई नहीं पाई है। धूमाऊँ तजाऊँ सज करुआई, अगर उपे प्रसंग सुगंध बसाई। फनिति बधेश वस्तु भल भरनी, राम कथा जग मंगल करनी। धुआं भी अगर के साथ सुगंधित होने से कड़ुआपन छोड़ देता है। मेरी कविता तो भद्दी है, पर उसमें एक वस्तु राम कथा उत्तम है, जो जगत में मंगल करने वाली है। मंगल करनी कलिमल हरनि तुलसी, कथा रघुनाथ की। गति क्रूर कवित सरित की, ज्यों सरित पावन पाथ की। प्रभु सुजस संगति भानिति, भली होई सुजन मन भावनी। अंग भव अंग भूति मसान की, सुमिरत सुहावनी पावनी। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि रघुनाथ की कथा मंगलकारी और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी भद्दी कविता रूपी नदी की गति पवित्र गंगा जी की भांति टेढ़ी है, परंतु श्री रघुनाथ जी के सुयश के संग से मेरी कविता भी अच्छी और पुरुषों के मन को प्रसन्न करने वाली हो जाएगी। जैसे शिव जी के अंग में लगी चिता की अपवित्र भस्म स्मरण करने में सुहावनी और सुपवित्र है। प्रिय लागई अति सब ही मम, फनिति राम जस संग। दारु विचार की करे को, बंध्यो मलय प्रसंग। श्री रामचंद्र जी के यश से मेरी कविता सभी को प्रिय लगेगी। मलयांचल के प्रसंग से काष्ठ मात्र बंधनी हो जाता है, तब क्या कोई उसकी तुच्छता का विचार करता है। श्याम सुरभि पय विशद अति, गुण गुणद करहि सब पान। गिरा ग्राम्य राम जसो, गावहि सुनहि सुजान। श्यामा गाय काली है, परंतु उसका दूध बहुत स्वच्छ और गुणदायक है, यह समझकर सब लोग उसको पीते हैं। इसी प्रकार गवारू भाषा के होने पर भी सीताराम जी का यश सुजान लोग गाते हैं और सुनते हैं। मुनि मानिक मुक्ता छवि जैसी, अहि गिरि गज सिर सोहन तैसी। नृप करि क्रीटि तरुनि तनु पाई, लय सकल शोभा अधिकाई। मणि माणिक और मोती की जैसी शोभा है, वैसी सांप पर्वत और हाथी के मस्तक पर नहीं रहती। राजा का मुकुट और नव यौवन का शरीर पाकर वे सब बहुत शोभा पाते हैं। तैसे ही सुकवि कवित बुद्ध कहाई, उपजाई अनत अनत छवि लाई। भगति हेतु विधि भवन विहाई, सुमिरत सादर आवति धाई। इसी प्रकार पंडित कहते हैं कि सुकवि की कविता उपजती और स्थान में है और शोभा अन्यत्र पाती है। भक्ति के कारण स्मरण करते ही ब्रह्मलोक को छोड़कर सरस्वती जी दौड़कर आ जाती हैं। रामचरित सर बिनु अनवावै, न सो श्रम जाए न कोटि उपाय। कवि को विद अस हृदय विचारी, गावै हरि जस कलिमल हारी। रामचरित रूपी सरोवर में स्नान कराए बिना सरस्वती जी की थकावट करोड़ों उपायों से भी नहीं जाती। कवि और पंडित हृदय में विचार कर कलयुग के पापों को हरने वाले श्रीहरि के ही गुणगान करते हैं। किन्ह प्राकृत जन गुण गाना, शिर धुनि गिरा लगत पजिताना। हृदय सिंधु मति जीव समाना, स्वाति शारदा कहीं सुजाना। सामान्य पुरुषों का गुणगान करने से सरस्वती जी श्री धुन कर पछताने लगती हैं। कवियों का हृदय समुद्र, बुद्धि शिव और सरस्वती जी
स्वाति नक्षत्र के समान है, यह ज्ञानी लोग कहते हैं। जो बरसाई बरबारी विचारू, होई कवित मुक्ता मनि चारू। इसमें यदि सद्विचार रूपी जल बहता है तो कविता मुक्ता मणि की सी सुंदर होती है। जुगति वेद पुनि बोई आई, रामचरित बर ताग। परिहरि रही सज्जन विमल उर, शोभाति अनुराग। फिर उन कविता रूपी मणियों को युक्ति रूपी सूजा से छेदकर रामचरित रूपी तागे से पिरोकर सज्जन निर्मल हृदय में धारण करते हैं, जिससे अनुराग रूपी शोभा को पाते हैं। श्यापति रामचंद्र की जय। बजरंगबली हनुमान की जय। सच्चे दरबार की जय। सत्य सनातन धर्म की जय। धर्म की जय हो, धर्म की जय हो। अधर्म का नाश हो, अधर्म का नाश हो। प्राणियों में सद्भावना। बोलिए श्री आनंद कंद भगवान की जय।